नेक को छोड़ देना, फ्री में छोड़ दो। नेक को उठाना नहीं है। यस, छोड़ दो। गर्दन को उठाना नहीं मैडम, छोड़ देना मेरे हाथ पे, बस आप कुछ नहीं करना है। छोड़ दो, मेरी उंगली पे छोड़ दो, छोड़ दो बस। ये कितने टाइम से प्रॉब्लम था शोल्डर का है? 1 ईयर। 1 ईयर से ना? ओके। सेकेंड सिटिंग। सेकंड सेटिंग में कितना आपको आराम में आया तो भी? 50%। 50%। ओके। रिलैक्स। ये सेंट कौन सा आता है, ये वाला ना? हाँ। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। बस। रिलैक्स। से इस तरह से। बस। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। बस। यस। होल्ड करो। ऐसा रखना। दोनों बॉक्स छोड़ो। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। लंबा सांस लो, छोड़ो।
सांस लीजिए, छोड़िए। छोड़ो, बस। ओके, अब देखो कैसा लग रहा है पहले से? अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है ना? यस, ठीक है, चलो डन।